हेलो एवरीवन, वेलकम टू माय चैनल गाइस। आज हम 23 mcg में पिज़्ज़ा बनाना सीखेंगे। सो लेट्स गेट स्टार्टेड। इसके लिए हमें चाहिए, यहाँ पे मेरे पास पिसेस चीज़ है, मोज़रेला चीज़ है, कुछ ऑरिगेनो चिली फ्लेक्स हैं, और यहाँ पे मेरे पास पिज़्ज़ा पास्ता सॉस है। ये एक और कंपनी के, यहाँ पे मैंने शिमला मिर्च और प्याज को थोड़ा सा माइक्रोवेव में 30 सेकंड के लिए रख दिया था। उसके बाद ये रेडीमेड पिज़्ज़ा बेस है मेरे पास, जिसको मैंने ग्रिलर के रैक के ऊपर रखा है। मैं हल्का सा जो है बटर अप्लाई कर रही हूँ, बहुत थोड़ा सा, अच्छे से बटर अप्लाई करेंगे। उसके बाद हम इसके ऊपर जो कि मेरे पास यहाँ पे प्रोसेस्ड चीज़ है, ये देखिए अमूल की पिज़्ज़ा चीज़ है ये, इसको मैं शटर करके इसके ऊपर थोड़ा थोड़ा डालूँगी। पहले ही, बाद में भी डालूँगी और अभी स्टार्टिंग में भी डालूँगी, ताकि थोड़ा अच्छा चीज़ी सा पिज़्ज़ा बने हमारा। और ये मैं इसमें डाल रही हूँ, अच्छे से हम सारे में फैला दें। आप चाहे तो इसे क्यूब्स में भी रख सकते हैं, और आप पिज़्ज़ा स्लाइस भी यूज़ कर सकते हैं इस तरीके से। ये बिल्कुल अच्छे से मैं फैला भी दूँगी इसे, इग्नोर द मैस। और ये देखिए, अब ये क्यूब्स लेके मैं इसमें थोड़े से इस तरीके से इसमें डाल दूँगी। अब मैं इसमें पिज़्ज़ा पास्ता सॉस लगाऊँगी। ये देखिए, मैंने पिज़्ज़ा सॉस इसमें लगा दी है ब्रश की हेल्प से, और थोड़ा साइड्स पे मैंने छोड़ दिया है, क्योंकि थोड़े मुझे साइड्स विदाउट सॉस थोड़े से ऐसे ही क्रस्ट से अच्छे लगते हैं। तो ये मैंने इसके ऊपर शिमला मिर्च रख दी है। अपने अकॉर्डिंगली साइज़ रख सकते हैं। मैंने थोड़ा सा बड़ा कर दिया था, जल्दबाजी हो गई थी यहाँ पे, बट स्टिल कोई बात नहीं, टेस्टी बना था पिज़्ज़ा। तो चैनल को शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। और ये अब मैं इसके ऊपर डाल रही हूँ मोज़रेला चीज़। भर भर के मोज़रेला डलेगा आज ही, भर भर के। तो मैं मोज़रेला को पहले साइड में एक अलग से कर लेती हूँ, फिर मैं इसके ऊपर पूरा डाल दूँगी। मैंने मोज़रेला अच्छे से कद्दूकस कर लिया है, इसको श्रेडेड कर लिया है। तो ये मैंने डाल दिया है मोज़रेला अच्छे से। और जो ये 23 mcg मर्फी रिचर्ड्स का माइक्रोवेव है, इसमें पिज़्ज़ा बनाना थोड़ा सा ट्रिकी है, तो बहुत ईजी है अगर आप वैसे लगता है। अब इसमें मैं थोड़ा सा ऑरिगेनो यहाँ पे स्प्रिंकल कर रही हूँ, बहुत थोड़ा सा, अच्छे से। और अब हम अपने माइक्रोवेव की तरफ चलते हैं। तो गाइज़, ये है मेरा मर्फी रिचर्ड्स का 23 लीटर माइक्रोवेव, और ये इसमें मैंने ये देखिए पिज़्ज़ा अच्छे से बना के रख लिया, माइक्रोवेव ऑन कर दिया है। और अब मैं इसमें डालूँगी इसको। अब आप लोग अच्छे से इसका स्टेप देख लीजिए, मैंने डाल दिया है। अब इसमें मैं इसको कन्वेक्शन मोड पे बनाऊंगी पिज़्ज़ा को, 180 डिग्री सेल्सियस पे 5 मिनट के लिए मैं इसे रखूँगी। आप अपने अकॉर्डिंगली टाइम चेंज भी कर सकते हो, आगे बढ़ा सकते हो। 7 से 5 मिनट इनफ है कन्वेक्शन मोड में 23 mcg के अंदर। ये 5 मिनट मैंने सेट कर दिया, और अब ये स्टार्ट कर दिया। आप बीच में स्टॉप करके चेक भी कर सकते हो। और ये देखिए कितना यम्मी डिलीशियस सा पिज़्ज़ा बन के रेडी हो गया, एंड चीज़ अच्छे से मेल्ट हुई है। नाउ यू कैन सी, वाह, ये बहुत यम्मी बना था गाइस। सीरियसली मैं आपको खिला सकती, बट बहुत स्वाद बना था। थैंक यू फॉर वॉचिंग, बाय बाय, एंड लाइक सब्सक्राइब टू माई चैनल।